बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आइडियाज़ फॉर एवरीवन में आप लोगों का वेलकम है। आज की इस वीडियो में लाई हूँ खांसी से मुकम्मल निजात के लिए एक बहुत ही मज़ेदार होम रेमेडी जो बच्चे और बड़ों दोनों के लिए ही यकसा मुफीद है और ये फ़ायदेमंद होने के साथ साथ बहुत ही यमी भी है, जो आपके बच्चे भी मज़े से खा लेंगे, जो मैं आपको इस वीडियो के एंड में एक बच्चे को खिला कर दिखाऊँगी। तो आइए मज़ीद वक्त ज़ाया किए बगैर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में जो मैंने फ़र्स्ट इंग्रेडिएंट लिया है वो गुड़ है। मैंने इसको घर में बारीक पीस लिया है। अगर आप चाहें तो इसे बाज़ार से भी पिसा हुआ ले सकते हैं, ये मार्केट में बासानी दस्तयाब होता है। मैंने सफ़ेद गुड़ लिया है, आप भी सफ़ेद ही लिएगा और इसको पाउडर फॉर्म में करने के बाद ये इस शक्ल में आ जाएगा। ठीक है। अब जो हम दूसरे नंबर पे इंग्रेडिएंट लेने वाले हैं वो गंदम की भूसी है। गंदम की भूसी क्या है, अब आप लोग ये सवाल करेंगे। तो गंदम के आटे को छानने से जो बूरा हासिल होता है इसे ही हम खारा या भूसी कहते हैं और ये हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये हमारी इस वीडियो का मेन इंग्रेडिएंट भी है। इसके बाद हम इसमें शामिल करने वाले हैं हनी शहद। ये इस वीडियो में ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो शहद यूज़ करें। मैं इस वीडियो में शहद यूज़ कर रही हूँ, वरना आप इसे पानी से भी यकजान कर सकते हैं। इस वीडियो में शहद और पानी दोनों चीज़ों को यकजान करने के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे। मैंने शहद यूँ यूज़ किया है क्योंकि मेरे बच्चे इसे आसानी से खा लें, क्योंकि मैं ये वीडियो बनाने के बाद ये मेडिसिन, ये टैबलेट्स या जो कुछ भी मैं तैयार करने वाली हूँ वो मैं अपने बच्चों को खिलाने वाली हूँ। मैंने ली खाली प्लेट, इसमें शामिल किया 1 चम्मच भूसी और 2 चम्मच गुड़, पिसा हुआ गुड़ जो मैंने यहाँ लिया था वो अब मैंने इसमें शामिल कर देना है। अब इन दोनों को यकजान करने के लिए मैंने शामिल किया है इसमें, या तो आप पानी ले लें या शहद। जैसा कि मैंने आपको बताया शहद ऑप्शनल है और मैं शहद ही यूज़ करने वाली हूँ। तो इसमें आपने शामिल करना है 2 चम्मच हनी, यानी कि शहद, 2 चमचे शहद। ये तमाम अज्जा ऐड करने के बाद आपने इसको चम्मच की मदद से यकजान करना है, बहुत सारा यकजान करना है ताकि आप इससे टैबलेट्स आसानी बना सकें। चलें, इतना यकजान हो रहा है, मैं आपको बता दूं गंदम के बारे में कुछ खास कि गंदम की भूसी हम इसमें क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं। गंदम में मौजूद होता है 70% कार्बोहाइड्रेट, 24% प्रोटीन, 2% चर्बी और तकरीबन 1.5% लाख होती है। लेकिन जब इसमें से हम भूसी को अलग कर लेते हैं तो इसमें फौलाद, कैल्शियम, फास्फोरस और पोटेशियम जैसी अज्जाएँ पाई जाती हैं। ये अल्लाह ताला की कुदरत है। हालांकि गंदम से ही भूसी अलग की गई है, लेकिन ये सब गंदम में नहीं मगर भूसी में मौजूद। हमारा ये बैटर तैयार हो चुका है। अब हम इसे दोनों उंगलियों की मदद से थोड़ा सा लेंगे और अपने हाथ पे रख के इस राउंड अबाउट घुमाएंगे ताकि ये हमें गोली की शक्ल में हासिल हो जाए। फिर हम इसको सेव कर लेंगे। इसे हमने अभी रखना है खाली बर्तन में। आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लोगों को शेयर कर लें ताकि इस वीडियो से और भी लोग फ़ायदा उठा सकें। अब हमने गोलियां तैयार करनी शुरू कर दी हैं। हम इस तरीके से इसको बना के राउंड अबाउट रख लेंगे और दिन में 1 गोली, 2 गोली, 3 गोली बच्चों को वक्फे वक्फे से जिस हिसाब से खांसी हो उसी हिसाब से चूसने के लिए उनके मुँह में डाल देंगे ताकि बच्चे चूस लें और इसके चूसने से उनकी खांसी में आफाक हो जाए। अच्छा, याद रखें कि ये टैबलेट्स आप बच्चों और बड़ों दोनों को दे सकती हैं, नुकसानदेह नहीं है। लेकिन शुगर पेशेंट्स एहतियात कीजिएगा क्योंकि इसमें शुगर के मरीज़ों के लिए हाई कैलोरीज़ है, क्योंकि इसमें गुड़, शहद। अब जब ये टैबलेट्स थोड़ी ड्राई हो जाएं तो हमने एक ब्लैंक कंटेनर लेना है और उसमें इसको सेव करके रख लेना। हम इन टैबलेट्स को 1 वीक के लिए भी रेडी करके इस कंटेनर में रख सकते हैं ताकि 1 वीक तक हमें बार बार मेहनत ना करनी पड़े और हम बआसानी अपने बच्चों की खांसी से निजात दिला सकें। इस तरीके से आप ये कंटेनर में डाल के रख लीजिए और वक्त पड़ने पर बवक्त ज़रूरत बच्चों को निकालिए और एक टैबलेट उनके फेस में मुंह में डाल दीजिए और देखें बच्चे कितना मज़ा लेते हैं इस टैबलेट से, क्योंकि बहुत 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 यमी भी है और फ़ायदेमंद भी है। मैं आपको अपनी इस वीडियो के एंड में दिखाती हूँ कि मेरे बच्चे ने ये कितने मज़े से खाई।